एवरीवन वेलकम बैक टू माय वीडियो। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी अच्छी तरीके से होंगे फ्रेंड्स, और आप लोगों की गार्डन भी अच्छी तरीके से चल रही होगी फ्रेंड्स। धीरे धीरे करके सारे प्लांट्स की ग्रोथ अच्छी हो रही है, क्योंकि ये देखिए फ्रेंड्स, रोज़ फ्लावर भी देखिए कितने अच्छी तरीके से ये अब खिलने लगे हैं, और सारे प्लांट्स में ये नई नई शूट ये फ्रेंड्स आ रही है। ये विंटर सीज़न में फ्लावर फ्रेंड्स बहुत ही ब्लूम होते हैं, और तरह तरह के प्लांट्स हमको फ्लावरिंग देते हैं। सारे रोज प्लांट्स की फ्रेंड्स ये देखिए ग्रोथ कितनी अच्छी हो रही है, और सब में नई नई शूट आ रही है। ये मेरा अंजीर प्लांट, ये फिग ट्री, ये देखिए फ्रेंड्स इसमें भी नई नई लीफ आने लगी है। ये सब में बड है फ्रेंड्स, कुछ दिनों के बाद में गार्डन में सिर्फ विंटर सीजन के फ्लावर ही दिखाई देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मुझे कितनी फ्लावरिंग दे रहा है, ये कितना खूबसूरत है इसके फ्लावर लगते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे गार्डन में बराबर ब्लूम करते रहते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, स्वीट पोटैटो वाइन का फ्लावर देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ये एक स्वीट पोटैटो मैंने ऐसे ही मिट्टी में दबा दिया था, और उसमें से ये वाइन निकली तो ये मुझे बहुत ही खूबसूरत लगी, तो इसको मैंने इसको एक ये छोटी सी ये देखिए फ्रेंड्स ये बॉटल में लगा करके रखा हुआ है। ये कितना, और इसकी लीफ मुझे बहुत ही खूबसूरत लगी, ये मुझे बहुत ही पसंद आई। और देखिए इसके फ्लावर में भी खिलते रहते हैं, और वो स्वीट पोटैटो वाइन देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ एक पुराना टब था इसमें ये देखिए लगा दिया था, और इसमें ये देखिए, और ये स्वीट पोटैटो वाइन भी ये है फ्रेंड्स। ये देखिए आप, ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये स्वीट पोटैटो फ्रेंड्स जो हम लोग खाते हैं ये वो है, और एक ऑर्नामेंटल भी स्वीट पोटैटो वाइन होती है, वो भी बहुत ही खूबसूरत लगती है, और ये तो जो हम लोग खाते हैं ये वो है फ्रेंड्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी सेम भी फलने लगी है, ये ब्रॉड बीन्स, और इस प्लांट्स की भी ग्रोथ अभी कितनी अच्छी हो रही है, और ये मुझे इसमें भी सेम आ गई है। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ में फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो फ्रेंड्स पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। ओके, हैप्पी गार्डनिंग।